हाय दोस्तों, हम लोग का पास आ गया रॉयल इनफील्ड का क्लासिक 350 सीसी। इसमें जैसे गड्ढा में चलता है दोस्तों, आगे का पर्सन से गट गट आवाज़ आता है। तो हम लोग चक्का उक्का खुले, बेरिंग वेरिंग देखे, सॉकर का तेल भी देखे, हैंडल भी देखे, हर चीज़ सही है दोस्त। इसमें हम लोग मेहनत कर रहे हैं, करीब 1.5 घंटा का आसपास हो गया, 1 घंटा से ऊपर 1.5 घंटा हो गया। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो फुल देखिए। तो हम लोग हर एक चीज़ दोस्तों टाइट कर रहे हैं। का पास आ गया रॉयल इनफील्ड का क्लासिक 350 सीसी। ये गाड़ी बहुत खराब रास्ता में चला था, ठीक है ना। करीब 600-700 किलोमीटर खराब रास्ता में चला, 600-700 नहीं 800 किलोमीटर। तो इसमें एक आवाज़ आ गया, जैसे गड्ढा में बोलता ना, गटगट आवाज़ शुरू हो गया। तो हम लोग चक्का वक्का खुले, करीब 1.5 घंटा हो गया इसका पीछे हम मेहनत कर रहे हैं। 1.5 घंटा जैसा गड्ढा में जाता है घट आवाज़ आता है। हैंडल उंडल हर चीज़, सोकार वोकार हर चीज़ देख ले, बिल्कुल सही है। जो आगे वाला जो नेम प्लेट है वो सब भी थोड़ा आवाज़ था, वो सब बंद कर, जितना बॉडी का आवाज़ था सब बंद कर दे। अभी लगभग लाइन में आ गया। तो दोस्तों अभी हेडलाइट थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। यहाँ पे जो स्क्रू लगता है ना दोस्त, यहाँ पे ये टूटा हुआ है, ठीक है ना। ये खुलने का कोशिश कर रहे हैं मगर नहीं खुल रहा है। तो हम लोग दो स्क्रू लगा हुआ था, 2 ही लगाएंगे। इसका इलाज हम लोग दूसरा तरफ से करेंगे। अभी हेडलाइट लगाने के बाद ये तो टेप मार देंगे, ये तो लट्ठा वाला चीज़ कोई चीज़ अटका देंगे। जैसे गड्ढा में चलता है ना, कट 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 आवाज़ आता है, लगता है हैंडल का आवाज़ या सोकर का, नहीं दोस्त ये हेडलाइट का। आगे वाला चक्का खुले थे, मार्केट उनका हर चीज़ देख ले। करीब दोस्तों 2 घंटा का आसपास हो गया। 2 घंटा मान चले इसका पीछे हम लोग मेहनत करें, 2 घंटा। यहाँ पे हेडलाइट खुला हुआ है, ठीक है ना। तो अभी इसका काम करते हैं, जैसा चलता है गटगट आवाज़ आना शुरू होता है। तो फटाफट से हम लोग इसका काम करते हैं, ठीक है ना दोस्तों। बहुत मेहनत लग गया यार। अब सिर्फ यही प्रॉब्लम है, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। हम टेस्ट ड्राइव करके बताते हैं प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। तो हम सोचे शायद सोकर का प्रॉब्लम नहीं, सोकर का प्रॉब्लम नहीं। तो पहले भी एक गाड़ी में हुआ था क्लासिक में, तो सोकर का तेल डाल दिया था, बिल्कुल सही हो गया। सोकर का तेल डाले और हैंडल टाइट किया तो बिल्कुल सही हो गया था, ये सही नहीं हुआ। तो अब ये हम लोग सही करते हैं और देखते हैं, ठीक है ना। थोड़ा सा हम कोशिश करते हैं, अगर खुलेगा तो खुलेगा, नहीं तो हम दूसरा इलाज करते हैं इसको, ठीक है ना। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों जरूर शेयर कीजिएगा। इस चैनल में बाइक का रिलेटेड पर डे का 1-2 वीडियो आते रहता है, ठीक है ना। तो दोस्तों थोड़ा सा हम लोग इसका इलाज करते हैं, देखते हैं सही हुआ कि नहीं। 90% सॉल्व करेंगे दोस्त, 90% मतलब 100%। तो फटाफट से हम लोग देखते हैं इसका हालत क्या है।